मॉर्निंग कराची। माफ करना, मेरे खौफ के मारे तेरी पैंट गिरी हुई। मेरी पैंट मेरी मर्जी। अबे तू है कौन? लगता है मेरे दोस्त तू मुझे पहचाना नहीं। अबे तू क्या कोई मरी भी लाची है तुझे पहचानूंगा? अबे बड़ा ही दम है भाई बंदे में। ये इसके भी फेफड़े निकाल लियो। फेफड़े? मैं इसके कपूरे निकाल लूंगा। बड़ा ही कोई कुत्ती चीज है। वैसे वो दूसरा आदि मानव किधर है? उसका नाम मार्टिन है। अरे जो भी कार्टून हो या कुछ भी हो, वो आया उसके भी निकाल लेना। तुम्हारे बाप की जाएगी रे।